हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। तो चलो आज हम आप लोगों को पढ़ाएंगे। ये सब लेटर से दो दो गो वर्ड्स लिखेंगे। तो चलो मेरा साथ साथ आप लोगों भी पढ़ते रहो, और जो जो मेरा साथ पढ़ेगा उसको मिलेगा बॉल। तो चलो पढ़ाई शुरू करते हैं। ए फॉर एनिमल। Animal. And A for aeroplane. Aeroplane. B for boat. BOAT. And B for क्या होता है, बोलो बच्चों। B for bee. BEE. C for cat. CAT. And C for carrot. CARROT. D for dog. DOG. And D for, और एक वर्ड क्या लिखे बोलो बच्चों। D for donkey. DONKEY. E for egg. EGG. And E for elephant. ELEPHANT. F for fish. FISH. And F for frog. FROG. तो चलो बच्चों, अब हम आप लोगों को ये सब वर्ड्स को हिंदी में क्या बोला जाता है पढ़ के सुनाते हैं। बोलो। ए फॉर एनिमल। एनिमल को हिंदी में बोलते हैं जंतु। एंड ए फॉर एरोप्लेन। एरोप्लेन मतलब हवाई जहाज। बी फॉर बोट। बोट को हिंदी में बोलते हैं नाव। एंड बी फॉर बी को हिंदी में हम लोग बोलते हैं मधुमक्खी। सी फॉर कैट। कैट को हम लोग हिंदी में बोलते हैं बिल्ली। एंड सी फॉर कैरोट। कैरोट मतलब गाजर। डी फॉर डॉग। डॉग मतलब कुत्ता। एंड डी फॉर डंकी। डंकी को हम लोग हिंदी बोलते हैं गधा। ई फॉर एग। एग मतलब अंडा। एंड ई फॉर एलिफेंट। एलिफेंट हम लोग हिंदी में बोलते हैं हाथी। एफ फॉर फिश। फिश को हिंदी में बोलते हैं मछली। एंड एफ फॉर फ्रॉग। फ्रॉग को हिंदी में हम लोग बोलते हैं मेढक। तो बच्चों ऐसे मेरे साथ रोज पढ़ने के लिए लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।